कराची में एक बार फिर बारिश का सिलसिला शुरू। PCHS शाह फैसल कॉलोनी IH चंद्रीगढ़ रोड मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का सिलसिला वक्फे से आज और कल जारी रहने की पेशगोई। कराची में कई मकामात पर गुज़िश्ता रोज़ बारिश का पानी अब तक जमा। गुज़िश्ता रोज़ हुई बारिश से अमवात की तादाद 10 हो गई।